बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बुटर टेक्निकल यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज की हमारी वीडियो स्प्लिट एयर कंडीशनर के कैपेसिटर पे। आज एक एसी ख़राब हुआ और जब उसको देखा तो उसमें उसका कैपेसिटर ख़राब था और हमने उसके साथ दो कैपेसिटर इस्तेमाल किए। मैं आपको बताऊंगा हमने दो कैपेसिटर क्यों इस्तेमाल किए, उसका क्या मसला था। ये सारा इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। वीडियो स्किप ना कीजिएगा, पूरा देखिएगा ताकि आपको इसकी पूरी समझ आ सके। इसमें मसला ये था, जब हमने इसको देखा इसका जो कैपेसिटर है वो ख़राब था। आपको इस वीडियो में नज़र भी आ रहा होगा, साथ आप देख सकते हैं जो इसका कैपेसिटर है ये ख़राब था। और इसका जो हमारे पास कैपेसिटर था वो थोड़ा सा, जो इसका फ़ैन कैपेसिटर होता है ना, वो इसकी मोटर को जो लगता है वो 2 यूएफ का था, ठीक है। और जो इसके कंप्रेसर के साथ था 40 यूएफ का था। कंप्रेसर को थोड़ा बहुत यूएफ ऊपर नीचे हो जाए तो उसको कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आप इसके फ़ैन मोटर जो होती है उसके साथ अगर थोड़ा सा बड़ा कंप्रेसर कैपेसिटर लगा देंगे तो उसके लिए प्रॉब्लम होगी, वो ख़राब हो जाती है मोटर। थोड़ी देर चलेगी, हीट अप होगी और वो बंद हो जाएगी। जो आप देख सकते हैं, आपको वीडियो में नज़र आ रहा होगा जो इसका कैपेसिटर ख़राब है। अब इसको हमने दूसरा कैपेसिटर किस तरह लगाया वो भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। जी आप देख सकते हैं इसमें दो कैपेसिटर इस्तेमाल किए। कैपेसिटर लगाने के बाद दोनों वो चल गया। ये लगाया हमने इसलिए क्योंकि जो इसका जो पुराना कैपेसिटर था ना, हमने उसको भी इस्तेमाल किया और नए वाले को भी इस्तेमाल किया। दोनों को इस्तेमाल करने के बाद हमने ये देख सकते हैं आप, ये 35 यूएफ का है और 5 यूएफ का, ठीक है ना। जो इसका जो पुराना कैपेसिटर है वो सिर्फ 40 यूएफ का और 2 यूएफ का है। जो आपको इस वीडियो में नज़र भी आ जाएगा, जो आप देख सकते हैं, ठीक है ना। जो आपको नज़र आ रहा होगा ये 40 यूएफ और 2 यूएफ, ठीक है। हमने किया क्या है, इसको हमने जो फ़ैन मोटर के लिए इस्तेमाल किया वो पुराना कैपेसिटर ही इस्तेमाल किया, ठीक है। और जो कंप्रेसर, क्योंकि जो मोटर इसकी चल रही थी, इसकी जो कंप्रेसर जो फ़ैन मोटर की साइड थी, कंप्रेसर साइड नहीं चल रही थी। और जो फ़ैन मोटर को सिर्फ चला रहा था, ठीक है ना। इसलिए हमने दोनों को इकट्ठा कर लिया। फ़ैन मोटर के लिए हमने पुराने कैपेसिटर इस्तेमाल कर लिया और कंप्रेसर के लिए अलग से दूसरा लगा लिया। आप इस तरह से अलग से भी कैपेसिटर लेकर इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से आपका जो मसला हल हो जाएगा, क्योंकि अगर आप वही लगा देते दूसरा ही पुराने वाला ही, दोनों पुराने वाला तो चल ही नहीं रहा था, अगर आप नया लगा देते वो उसका आपने देखा होगा वो 5 यूएफ का था, ठीक है ना। अगर 5 यूएफ का लगाते तो वो मोटर को हीटअप करता, हीटअप करने के बाद वो उसको थोड़ी देर चलाता, चलाने के बाद वो बंद कर देता। इससे कुछ अर्सा जो आपका मोटर चलती, ज़्यादा मोटर ख़राब हो जाती। और जब मोटर ख़राब हो जाती तो उसके कुछ देर चलने के बाद आपका ये कंप्रेसर भी ख़राब हो जाना था। क्योंकि जब कंडेंसर की फ़ैन मोटर रुक जाती है आपको पता नहीं चलेगा तो उसका वो कंप्रेसर भी ख़राब हो जाएगा। क्योंकि इसमें जो प्रॉब्लम आ जाती है, अगर आपको भी कहीं मसला आ जाए आपके पास कैपेसिटर सेम ना हो तो आप थोड़ा सा कंप्रेसर के लिए कोई थोड़ा छोटा बड़ा थोड़े बहुत यूएफ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन फ़ैन मोटर के लिए आप कोशिश करें सेम ही कैपेसिटर हो। अगर थोड़ी सी बड़ी मोटर हो तो चलो थोड़ा बहुत आप बर्दाश्त कर लेगी। जे 1 टन का एसी था इसलिए इसकी मोटर भी छोटी थी, इसको 2 यूएफ का कैपेसिटर लगाना ही ज़रूरी था। अगर हम थोड़ा सा बड़ा लगाते हैं, ये चलेगी, थोड़ी देर चलेगी, चलने के बाद हीटअप होगी, हीटअप होने के बाद या तो इसकी वाइंडिंग कमज़ोर हो जाएगी, जो स्टक कर जाएगी मोटर, उसके बाद फंस जाएगी, आपका नुकसान ज़्यादा होगा। कंप्रेसर भी ख़राब हो जाएगा, मोटर भी ख़राब हो जाएगी। इसलिए एहतियात से देख लिया करें जब भी आप कैपेसिटर लगाएं, उसके जो यूएफ लिखे होते हैं ऊपर, ठीक है, मोटर के ऊपर भी लिखे। जब आप देखेंगे मोटर के ऊपर एक छोटा सा स्टिकर लगा होता है, उस मोटर के ऊपर लिखा होगा जो उसकी वायरिंग डायग्राम भी साथ बनी होगी, आपने किस तरह से उसके कनेक्शन करने हैं, और साथ में उसके लिखा भी होगा इसको कितने यूएफ का कैपेसिटर लगेगा। इस तरह आप कंप्रेसर का भी टन के हिसाब से आपको पता होना चाहिए, इतने टन के कंप्रेसर को इतना। आप अगर आपको नहीं भी पता, आप शॉप में जाके उसको बोलेंगे स्पेयर पार्ट वाले को भी हमारे पास इतने टन का कंप्रेसर है, एसी है, उसको कैपेसिटर लगाना, वो आपको कैपेसिटर दे देगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।